इंसान सो जाता है जब मैं मालिश करता हूँ तो। दोस्तों, ये नाई इस आदमी का दाढ़ी बनाने के बहाने इसके सारे पैसे चुरा लेता है और इस आदमी को अपने बातों में उलझा लिया। फिर ये बोलता है, अरे साहब आपका दाढ़ी बन गया। तब यह आदमी बोलता है, तुम्हारा कितना पैसा हुआ? तब नाई बोलता है, साहब 100 रुपया। फिर ये जब पैसे देने के लिए अपना पर्स देखता है तो इसके होश उड़ जाता है क्योंकि पर्स खाली था। तब यह आदमी बोलता है, अरे अभी अभी मैं ATM से पैसे निकाल सीधे तेरे दुकान पर आया हूँ, जल्दी से मेरे 20,000 रुपए निकालो। तब नाई बोलता है, अरे सर लगता है कि आपका किसी ने आते समय पर्स मार लिया होगा। फिर ये लड़का उदास होकर घर जा रहा था, लेकिन तभी यहाँ पर इस लड़की ने कुछ ऐसा किया जिसे देखकर आप भी खुश हो जाओगे। लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक करके हमें फॉलो यानी सब्सक्राइब कर ले। लास्ट में ये लड़की इसका पर्दाफाश कर इसकी खूब पिटाई लगाई।